से नहीं नहाया? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सेम कुछ महीनों से। कौन है रे? क्या हुआ दीदी? तेरे जीजा को देख। तू है कौन तू? ये क्या चीज हो? पापा, बेटा वो गर्मी के लिए कूलर बनाते बनाते मैं ही गर्म हो गया। बोला था ना फ्रिज का पानी मत पियो, लो लग गया ना करंट। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है।